दोस्तों, राम मंदिर को बनाने के लिए किसी भी प्रकार की लोहे की चीज या फिर स्टील की चीज या फिर लोहे के तारों का उपयोग नहीं किया गया है, बल्कि पूरे के पूरे प्रभु श्री राम जी के मंदिर को बड़े बड़े पत्थरों से बनाया गया है। इन बड़े बड़े पत्थरों को विश्व भर की अलग अलग जगह से लाया गया है और इन्हें केवल कंक्रीट की सहायता से ही आपस में जोड़ा गया है। और इन बड़े बड़े पत्थरों पर हमारी भारतीय संस्कृति के करोड़ हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां तरसी गई हैं, जो कि दिखने में बहुत ही ज्यादा अद्भुत लगता है। और हाँ दोस्तों, जय श्री राम जरूर लिखे कमेंट में।